हेलो एवरीवन एंड अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक हूँ। और अभी ये सुबह का टाइम है 9 बजे का और बहुत ही प्यारा मौसम हुआ है, बहुत ठंडी हवा है और बहुत ज़बरदस्त वेदर हुआ है। मैंने कहा चलो सुबह सुबह जो वीडियो का स्टार्ट जो है वो मैं यहीं से करती हुई जाऊँ। उसके बाद हम अपनी जो रूटीन है उसकी तरफ चलेंगे। ये बहुत ही मतलब प्रेशर वाली हवा चल रही थी और उसके बाद फिर मैंने सोचा कि अंदर ही जाना बेहतर है और इग्नोर माय बास्केट मैंने इसलिए इसके ऊपर रखी हुई है क्योंकि हमारे यहाँ जो स्ट्रीट डॉग्स जो हैं वो हमारा जो ट्रैश है उठा के ले जाते हैं और बिखेर देते हैं हर जगह। तो यहाँ पे अब जो बारिश है वो लाइट हो चुकी है, तो अब हम चलते हैं किचन की तरफ। और मैं बना रही हूँ यहाँ पे दाल करेले का सालन। और ये रेसिपी जो है ये बहुत पहले की है क्योंकि ये किचन की रेनोवेशन से पहले, क्योंकि मैंने चीज़ें कुछ चेंज की हुई हैं उसमें। मैंने कहा कि आज मैं इस वीडियो को शेयर कर ही देती हूँ आप लोगों के साथ। यहाँ पे जस्ट मैंने प्याज लिया है, उसको मैं लाइट सा मतलब सौते करने के बाद और इसमें यहाँ पे सेपरेट पैन में मैं लूँगी अलग से ऑयल और उसमें ऐड किया है मैंने करेले और इनको गोल्डन फ्राई करूँगी। वो जो पतीली में मैं बना रही हूँ, जो पॉट में, वो सालन बना रही हूँ और ये जस्ट फ्राइंग के लिए। इसमें अदरक लहसुन की क्यूब ऐड कर दी है मैंने और उसके बाद इसमें टमाटोज़ ऐड कर दूँगी और इसके बाद हम ऐड कर देंगे ग्रीन चिलीज़, चॉप करके ऐड कर दूँगी उसमें। यू कैन ऐड बिल्कुल साबुत वाली। मैं वैसे मोस्टली वैसे ही डालती होती हूँ, लेकिन मैंने सोचा इस दफ़ा इनकी छोटी छोटी पीसीस में ही डाल दिए जाए तो बेहतर है। तो जो करेले हैं वो गोल्डन हो रहे हैं और यहाँ पे मैं नमक, मिर्च और हल्दी ऐड कर दूँगी। एज़ यूजुअल सेम ही मसाले हैं और इसको फिर अच्छे से मैं भून लूँगी। और यहाँ पे जो करेले हैं वो मैंने गोल्डन फ्राई कर ली हैं। एंड यू नो वेरी वेल कि करेलों का क्या प्रोसीजर है स्टार्ट का, कि इनको नमक लगा के फिर वॉश करके इनको अच्छे से स्क्वीज़ कर लेना है। यहाँ पे ये फ्राई हो जाएंगे अच्छे से। यहाँ पे अब प्याज को मैंने गोल्डन फ्राई करने डाल दिया है। इतना अच्छा गोल्डन फ्राई करना है कि ताकि आपको जब आप सालन पकाएं तो उसमें आपको ज़्यादा कुक करने की ज़रूरत ना पड़े। तो यहाँ मसाला अच्छे से भुन चुका है। अब इसमें बॉयल दाल जो है मैंने ऑलरेडी रखी हुई थी वो मैंने ऐड कर दी है और मैंने इसमें ऐड कर दी। और इसे अच्छे से भूनने के बाद इसमें मैं ऐड कर दूँगी करेले और फिर जो प्याज होगा वो भी ऐड कर दूँगी। बहुत सिंपल इजी सी रेसिपी है और बस इसका स्टार्ट थोड़ा मुश्किल होता है, करेलों को काटना, छीलना, ये वो। बट जब बनता है सालन तो इजीली मतलब बन जाता है। यहाँ पे हमारे यमी से करेले जो दाल करेले का सालन है वो बन के रेडी है। एंड लास्ट में जो दो मसाले जो हैं मेन इंग्रेडिएंट वो है गरम मसाला पाउडर और ऐड किया है मैंने ज़ीरा पाउडर। इसके बाद इसको मैं 2 to 3 मिनट्स के बाद दम पे रखूँगी और इसके बाद जो हमारा कुकिंग है वो कंप्लीट हो चुकी है। ये आफ्टर रेनोवेशन वीडियो है वो भी मैंने इसके साथ ही ऐड कर दी है। और यहाँ पे क्रीम जो फ्रूट चाट है वो बना रही हूँ और काफ़ी टाइप्स के मैंने फ्रूट लिए हैं एक्सेप्ट ये लीचीज़, ये तो बस वैसे ही मैंने यहाँ पे रखी हुई हैं। और यहाँ पे मैंने एक फुल पैकेट क्रीम का लिया है और मेयोनीज़ इसमें थोड़ी सी ऐड कर दी है। आप जितनी अपनी मर्ज़ी हो डाल लें। और इसके बाद इसमें हनी ऐड कर दूंगी और यहाँ पे मैंने जो जो फ्रूट्स हैं वो अब इसमें इसके बाद मिक्स कर दूंगी इसमें डाल के, ताकि अच्छे से कोट हो जाए हर चीज़ के ऊपर। पहले मैंने इस छोटे से बोल में सारी चीज़ें ऐड कर दी पर मिक्सिंग करना मुश्किल हो गया था, तो मैंने किसी बड़ी चीज़ में ट्रांसफ़र कर दिया।
सो यहाँ पे मैंने टू टाइप्स के जो ग्रेप्स हैं टू टाइप्स के जो ग्रेप्स हैं वो मैंने लिए हैं और इनको अच्छे से मिक्स कर लूँगी और दोबारा उसी सेम जो बॉल में ना इसको वापस ट्रांसफ़र कर दूँगी। और इसके ऊपर लास्ट में मैं जो है वो ऐड करूँगी थोड़े से आलमंड्स और ऐड करूँगी चॉकलेट चंक्स, आई मीन चॉकलेट चिप्स जो हैं वो इसके ऊपर डेकोरेशन के लिए वो लगा दूँगी इसके ऊपर। आई होप आपको आज का ये जो मेरा छोटा सा व्लॉग है विदाउट यू सीइंग माई फेस पसंद आया होगा। और थैंक्स फॉर वॉचिंग माई फुल वीडियो। सी इन माई नेक्स्ट वीडियो। स्टे कनेक्टिंग। अल्लाह हाफिज़।